Hello everyone. Today we are going to talk about sneezing. Sneezing means छींकना, जो कि एक नेचुरल प्रोसेस है और इसका साइंटिफिक नेम है स्टर्नुटेशन। तो आज हम जानेंगे कि हम क्यों छींकते हैं या हमें छींक क्यों आती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि वो कौन कौन सी चीजें हैं जिनकी वजह से हमें छींक आती है, मीन्स जिनकी वजह से हमारी नोज में इरिटेशन होती है। तो ये है डस्ट, फ्लावर, कोल्ड एयर, पेपर एंड पेट्स। हमारा नोज बहुत ही सेंसिटिव ऑर्गन है जिसका काम होता है कि हम क्लीन एयर ही ब्रीथ करें। तो अगर इनमें से कोई भी पार्टिकल एयर के साथ मिक्स होकर हमारी नोज में चला जाए तो नोज में इरिटेशन होती है और हमारी बॉडी उसे नोज में से निकाल देती है। यही स्नीजिंग है। तो आइए अब स्नीजिंग का फुल प्रोसेस जानते हैं कि बॉडी में होता क्या है। जब भी कोई पार्टिकल हमारी नोज में एंटर करता है तो हमारी ट्रीजेमिनल नर्व हमारे ब्रेन के लोअर पार्ट मींस मेडुला के पास सिग्नल सेंड करती है। ये सिग्नल हमारे ब्रेन को बताता है कि नोज को क्लियर करना है। फिर ब्रेन हमारी बॉडी को सिग्नल सेंड करता है जिसकी वजह से हमारी बॉडी एकदम से कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, हमारी आईज बंद हो जाती है, हमारी टंग माउथ के रूफ पर लग जाती है, माउथ में प्रेशर बनता है और हम फास्ट ब्रीथ एक्सेल करते हैं और उसके साथ ही हम स्नीज करते हैं, एकदम से छींकते हैं। और जब हम स्नीज करते हैं तो अराउंड 5000 पार्टिकल्स हमारी नोज से बाहर निकलते हैं और उनकी स्पीड 100 माइल्स पर आवर होती है। तो स्नीजिंग को एक लाइन में सम अप करते हैं। जब हमारी नोज में कोई इरिटेटिंग पार्टिकल एंटर करता है तो हमारी नर्व ब्रेन तक मैसेज पहुंचाती है कि इस पार्टिकल को निकाला जाए। फिर ब्रेन हमारे मसल्स को मैसेज सेंड करता है और वो पार्टिकल स्नीज की फॉर्म में हमारी नोज से आउट हो जाता है। If you want more videos on general and scientific topics, please subscribe to my channel. Thank you so much.